फायर में काफ़ी सारे बंडल्स आए थे, जिसमें एक बंडल है कॉस्मिक टेलीपेडिया। काफ़ी सारे बंदे को ये भी पता नहीं है कि कॉस्मिक टेलीपेडिया बंडल कब आया था, तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि फ्री फायर में एक इवेंट आया था जिसका नाम था कोडर क्रिप। उसमें कॉस्मिक टेलीपेडिया बंडल आया था। तो ये इवेंट शुरू होते ही पहले ऐसे जैसे इंटरफेस था, ये जैसे आप देख रहे हैं स्क्रीन पे। पहले ये लॉगिन डे पे आपको मोको कैरेक्टर दिया जा रहा था या फिर 3 डायमंड्स। मैंने मोको कैरेक्टर ले लिया, ठीक है। तो मेरे पास 3400 टोकन हो चुके थे लगभग, तो मैंने वो बंडल ले लिया। ये है कॉस्मिक टेलीपेडिया बंडल, जो कि बहुत ही रेयर आइटम है, ठीक है। तो ये रख लेते हैं और आज तो हम पूरा स्टोरी लूट लेंगे, ठीक है। ये क्या है, ठीक है, ले लेते हैं सारे के सारे टोकन, इससे ओपनिंग हो जाएंगे, ठीक है। तो काफ़ी देर तक लेने के बाद मैं अभी दूसरा सेक्शन में जाता हूँ, ठीक है। ठीक है, ले लेते हैं, ये भी ले लेते हैं और ये भी ले लेते हैं, ठीक है। और ये भी ठीक है, हो गया। और यहाँ पे क्या है, ये पेट्स की नहीं, ये पेट तो नहीं है, फिर भी ले लेते हैं, ठीक है। और मेडिक उधर है, ठीक है, ले लेते हैं, हो गया। और क्या है, ठीक है। तो गाइस, हमें फाइनली बंडल मिल चुका था और यहाँ पे भी कुछ है तो ले लेते हैं, ठीक है, ठीक है। और ये जो ड्रोन है ये भी ले लेते हैं, स्कैन भी ले लेंगे, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हमारे पास अभी भी 2000 टोकन बाकी है।